ये अमूल, कोका कोला, हैव मोर, पेप्सी इन जैसी कंपनी आपकी दुकान में आके आप ही का धंधा खा रही है और आप ही को नहीं पता। तुम लोग इनका धंधा समझो कि अगर तुम लोग पेप्सी का फ्रिज खरीदना चाहते हो तो तुमको 28,000 रुपए में 55 लीटर का पड़ेगा, और अगर तुम लोग सेम फ्रिज किसी भी कंपनी के नाम के बिना खरीदना चाहते हो तो तुम्हें 35,000 का पड़ेगा। तो फिर दुकानदार सोचता है कि भाई किसी ब्रांड का नाम ही तो लिखा हुआ है, क्या हो गया, उसका खरीद लेते हैं, 28,000 का तो पड़ जाएगा। बट जब आप उसको लेने जाओगे तो वो आपको बेचेंगे नहीं, उल्टा आपको ऑफर करेंगे कि जनाब फ्री में ले जाओ, बस शर्त ये है कि इसके अंदर सिर्फ हमारा माल बिकेगा। धंधा, दुकान, जगह, बिजली सब आपका, पर माल बिक रहा है उनका। और हर 2-3 दिनों बाद उनकी कंपनी का एक बंदा आपके फ्रिज को आगे चेक भी करके जाएगा कि कहीं आपने किसी और कंपनी का सामान तो नहीं रख रखा, और अगर रखा होगा तो सामान को उठा के बाहर फेंकेगा और अपना फ्रिज भी वापस ले जाएगा।